In this chapter, outcome of democracy, meaning of democracy, then merits and demerits in the form of statements. Like you have to explain the merits and demerits in the form of statements and various kind of statements like which form of government is best. So obviously democracy is the best, and why it is better than other alternatives, then you have to tell the features of democracy and compare side by side with other forms, alternates like dictatorship, monarchy, autocracy. Okay? And then the statement, one statement, that is how you can say that democracy is accountable, legitimate and responsive. Accountable means answerable. Then legitimate means according to set rules and regulations according to which government governs, transparency. And responsive means responsive to the needs of the people. Like democratic government always make those policies which are for the people and what people expect from the government. The government try to fulfill those objectives, aims. We have completed this topic. Clear? Then after that, statement based questions can be there. Like any line from any part of the chapter can come. And you have to justify by giving suitable examples. For example, like how you can say that democracy promotes dignity or freedom of individual, self-respect. अगर हम ये कहते हैं कि democracy जो है वो dignity and self-respect promote करती है, ठीक है? और how democracy accommodates social diversities. तो there are different words like promotes dignity, self-respect. So you have to explain those words and those lines in which the statement will be justified. Like how democracy promotes dignity, self-respect. ठीक है, क्या क्यों democratic country में लोगों की dignity, self-respect जो है वो maintain की जाती है. Freedom, लोगों की freedom जो है वो ज्यादा होती है as compared to other. ठीक है, और how democracy accommodates social diversities. Accommodate means accommodate social diversities, solve the problems. Like हमने किया था Belgium government and Sri Lanka में Belgium government ने accommodation path adopt किया to solve the problems of different linguistic groups, but Sri Lanka didn't. So how democracy accommodates social diversities? कि social diversities का मतलब होता है जो differences है इनको वो accommodate करती है, sort out करती है, solve करती है. ठीक है, तो ये हमने सारे points बताने हैं कि कैसे किसी भी तरह से कोई भी statement question आए तो आपने democracy के positive features बताने हैं उसमें. ठीक है, number one human rights. तो साथ साथ आपने ये भी बताना है कि this is not possible in other alternatives. Human rights. You can explain any of the rights because these are available only in democratic government. ठीक है, और you can explain any rights. Right to vote is there. So you can explain this heading by giving suitable example. Which are the examples? Like only in democratic government people are given right to vote. People are free to form political parties. People are free to contest elections. ठीक है, people they are given fundamental rights. And these fundamental rights are justiciable. तो सारे हमने democracy के जो features है ना वो हमने इसमें rights में बताने. Then people they have freedom of expression. Human rights fundamental rights में ही आता है ना freedom of expression, that people they can express themselves freely, debate and discussion in the newspaper, television, they can participate, they can oppose to whatever. These are the, you can say, human rights provided to each and every citizen in the democracy. So we will say that when citizens they are given number of rights, so they will consider themselves important. Ab har citizen ko jab ye rights milenge to unko apni importance samajh aayegi, to unki self respect and dignity maintain hogi. So they will be provided certain freedoms and accommodated social diversities means all the rights are given to everyone equally. सबको राइट्स बराबर के मिले, राइट टू वोट सबके लिए है. ठीक है, फंडामेंटल राइट सबके लिए है. तो जब सबको एक जैसी जो है फैसिलिटीज मिलेंगी
और उनके साथ किसी भी तरह से कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, तो ऑटोमेटिकली हम कहेंगे कि यस, डेमोक्रेसी अकोमोडेट सोशल डाइवर्सिटी बिकॉज ऑल आर गिवन इक्वल राइट्स, किसी के साथ कोई भी डिस्क्रिमिनेशन या एक्सप्लॉइटेशन नहीं होता। ठीक है, देन अगर कुछ ग्रुप्स हैं सोसाइटी में जिनको कुछ इंपॉर्टेंस की जरूरत है, तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है उनको क्या प्रोवाइड करती है, काइंड ऑफ रिजर्वेशन। रिजर्वेशन ऑफ सीट्स ये आ जाता है सोशल डाइवर्सिटीज, लाइक इफ सम ऑफ द ग्रुप इन द सोसाइटी अर्लियर दे वर रिगार्डेड अनटचेबल्स और लोअर एंड नाउ दीज पीपल दे हैव बीन प्रोवाइडेड रिजर्वेशन ऑफ सीट्स इन काइंड ऑफ पार्लियामेंट, है ना, पार्लियामेंट में है फॉर एससी एसटी ओबीसी, ठीक है, अदर बैकवर्ड क्लासेस, एंड अर्लियर दे वर एक्सक्लूडेड फ्रॉम द सोसाइटी, तो एट दैट टाइम देयर डिग्निटी वॉज नॉट मेंटेन, लाइक इन कास्ट सिस्टम दे वर नॉट गिवन फ्रीडम, अनटचेबल्स दे वर ट्रीटेड अनटचेबल्स, एंड बट इन डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बाई government by giving them reservation of seats in the form of government or in the parliament or in the government jobs, so it maintain the dignity and self respect of these people, okay, and it provides them freedom and it accommodates social diversities, jo differences hain society mein jo apne aap ko lower or untouchable pehle mante the, they were not treated equally in the society, now they are given some kind of reservation of seats so that they can also develop इन द सोसाइटी themselves, और वो भी अपने आप को सोसाइटी में बाकी लोगों के बराबर जो है वो समझे। ठीक है, देन इसके बाद है डिग्निटी टू वुमेन, सेल्फ रिस्पेक्ट, डिग्निटी ऑफ वुमेन, डिग्निटी ऑफ वुमेन। हर सोसाइटी में मेन प्रॉब्लम क्या होती है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है, इनइक्वालिटी बिटवीन मैन एंड वुमेन। ठीक है, तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ही वुमेन की डिग्निटी को ज्यादा अच्छी तरह से मेंटेन करती है, सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, वुमेन को बहुत सी फ्रीडम दी जाती है, और सोशल डाइवर्सिटी मतलब डिफरेंसेस बिटवीन मैन एंड वुमेन, ठीक है, वो ज्यादा अच्छी तरह से अकोमोडेट होते हैं डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में, ठीक है, बाय प्रोवाइडिंग देम लीगल एंड पॉलिटिकल राइट्स। तो आपको याद होगा 2005 सक्सेशन अमेंडमेंट, वुमेन अमेंडमेंट एक्ट, नाउ दे हैव बीन, वुमेन हैव बीन गिवन इक्वल शेयर इन द प्रॉपर्टी ऑफ देयर फादर एंड हस्बैंड। ठीक है, तो हम ये बताएंगे दैट लीगल एंड पॉलिटिकल राइट्स डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आल्सो प्रोवाइड लीगल एंड पॉलिटिकल राइट्स टू वुमेन, तो इट मेंटेन द सेल्फ रिस्पेक्ट ऑफ वुमेन इन द सोसाइटी, प्रोवाइड सम फ्रीडम, अकोमोडेट सोशल डाइवर्सिटीज बाय गिविंग देम मेनी राइट्स, लीगल एंड पॉलिटिकल राइट्स इक्वल एंड टू मैन। So in this way we can say that in democratic form of government these kind of features can be seen but not in other alternates, clear, then we can write equal status and equal opportunities are possible only in democratic form of government, equal status and opportunities are possible only in democratic form of government, like caste based inequalities have been removed, caste based inequalities have been removed, untouchability have been removed from the constitution, हमारी कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन में एक क्लॉज है जिसमें अनटचेबिलिटी किसी भी सेंस में कोई प्रैक्टिस करता है तो दैट इज पनिशेबल, कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटी, ऑल आर गिवन इक्वल स्टेटस, सबको इक्वल स्टेटस दिया गया है, कोई भी कास्ट हायर या लोअर नहीं है, ठीक है, इक्वल अपॉर्चुनिटीज, इक्वल जॉब अपॉर्चुनिटीज, गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज आर इक्वल, ठीक है, मैन एंड वुमेन बोथ कैन अप्लाई, हमारी कंट्री में कहीं भी ऐसा नहीं लिखा कि दिस वर्क इज ओनली फॉर मैन, दिस वर्क इज ओनली फॉर वुमेन, this work is only for higher caste, this work is only for lower caste, so is tarah ki caste based inequalities have been removed and if anyone is still practicing so that is punishable, so in this way by giving equal status and opportunities it maintain dignity of each and every person, self respect of all the
डिफरेंट सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी, प्रोवाइड्स देम फ्रीडम, उनको सबको फ्रीडम जो है वो मिलती है बाय फंडामेंटल सेंस ऑफ फंडामेंटल राइट्स, एंड दिस आल्सो अकोमोडेट सोशल डाइवर्सिटीज. ठीक है, तो डेमोक्रेसी जो है वो हर पर्सन की रिस्पेक्ट और फ्रीडम जो है उसको प्रॉपर डिग्निफाई जो है वो करती है. अदरवाइज बाकी कंट्रीज में, जिन कंट्रीज में डेमोक्रेसी नहीं होती, उन कंट्रीज में ये जो है वो नहीं देखा जाता. ठीक है, इक्वल स्टेटस वहाँ पे मैन और वुमेन के बीच में, कई कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पे मैन और वुमेन के बीच में डिफरेंसेस हैं, कई कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पे अभी भी हम ये कह सकते हैं कि लैंग्विस्टिक जो है वो डिफरेंसेस हैं लैंग्वेज के बेसिस के ऊपर. जैसे श्रीलंका कहने को तो डेमोक्रेसी है, लेकिन वही अभी तक भी वहाँ पे लैंग्वेज के बेसिस के ऊपर ऑफिशियल लैंग्वेज है, रिलीजन जो है ऑफिशियल रिलीजन है. पर डेमोक्रेटिक कंट्री लाइक आर कंट्री इंडिया, तो ऑल आर इक्वल, सेकुलरिज्म इज देयर, इक्वल स्टेटस है, तो दिस काइंड ऑफ फैसिलिटीज कैन बी सीन इन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट लाइक इंडिया. तो कहने को तो वर्ल्ड में और बहुत सी डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, लेकिन हम जैसे आपने नाइन्थ में किया था, सम ऑफ द कंट्रीज आर नॉट ट्रूली डेमोक्रेटिक. कहने को तो वो डेमोक्रेटिक हैं, वो ट्रूली डेमोक्रेटिक नहीं है. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑफ मेजोरिटी एंड माइनॉरिटी. तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है वो मेजोरिटी एंड माइनॉरिटी को इक्वल ट्रीटमेंट देती है. तो हम इसमें क्या बताएंगे, इक्वल ट्रीटमेंट टू बोथ मेजोरिटी एंड माइनॉरिटी. मेजोरिटी कौन होता है, जिनका नंबर ऑफ पॉपुलेशन बहुत ज्यादा होता है. माइनॉरिटी कौन होता है, जिनका नंबर ऑफ पॉपुलेशन बहुत कम है. जैसे हमारी कंट्री में माइनॉरिटी में रिलीजियस अगर क्रिश्चियंस हैं वो माइनॉरिटी में है, मुस्लिम्स को माइनॉरिटी में रखा गया है, हिंदुइज्म मेजॉरिटी में है. लेकिन हमारी कंट्री में किसी भी तरह से मेजॉरिटी एंड माइनॉरिटी यानी कि रिलीजन या लैंग्वेज के अकॉर्डिंग किसी के साथ भी कोई भी डिफरेंस या एक्सप्लॉटेशन या डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता. ऑल आर कंसिडर्ड इक्वल, मेजॉरिटी एंड माइनॉरिटी. अगर रूलिंग पार्टी की भी बात करें, तो अगर हमारी कंट्री में रूलिंग पार्टी है तो उस रूलिंग पार्टी में भी कोई एक पर्टिकुलर रिलीजन नहीं है. ऑल रीजन्स आर गिवन इक्वल वेटेज. इलेक्शंस के टाइम पीरियड में भी हर पार्टी में हर तरह के लीडर्स हैं. कोई पार्टी ऐसी नहीं कि जहाँ पे एक ही रिलीजन को कोई डोमिनेट करता है. हर पॉलिटिकल पार्टी में अलग अलग तरह के लोग हैं. ठीक है, तो इस तरह से हमारी कंट्री में सोशल डाइवर्सिटीज को अकोमोडेट किया गया है. ठीक है, देन फ्रीडम, ना कि हमारी कंट्री बल्कि जिन कंट्रीज में ट्रूली डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उन कंट्रीज में डिग्निटी, सेल्फ रिस्पेक्ट ऑफ सिटीजन, फ्रीडम और सोशल डाइवर्सिटीज को प्रॉपरली अकोमोडेट किया जाता है. ठीक है, तो ये सारा था पॉजिटिव फीचर्स बताने. लेकिन अब कई बार क्या होता है कि हम कहते हैं कि हाँ जी डेमोक्रेसी में 100% जो है वो फ्रीडम है, लेकिन कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिन फैक्टर्स को अभी तक अचीव नहीं किया गया. इसका मतलब क्या है, डेमोक्रेसी इज गुड इन प्रिंसिपल्स. गुड इन प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है कि लिखने में थ्योरी वाइज बहुत अच्छी है, बट नॉट सो गुड इन प्रैक्टिस. बट नॉट सो गुड इन प्रैक्टिस, सपोज ऐसी स्टेटमेंट. ठीक है, या फिर डेमोक्रेसी जो है नॉट अपीयर टू बी सक्सेसफुल इन रिड्यूसिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट. डेमोक्रेसी इज नॉट सो गुड इन रिड्यूसिंग. ठीक है, इसमें आपने ये भी अपने नेगेटिव बताना है, इन रिड्यूसिंग इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज. ठीक है, कि डेमोक्रेसी जो है वो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को रिड्यूस करने में प्रॉपर सक्सेसफुल नहीं हो पाई है. और इट इज गुड इन प्रिंसिपल्स बट नॉट सो गुड इन प्रैक्टिस. प्रैक्टिस यानी कि प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन जो है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाई है. ठीक है, या फिर रेट ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट हाई नहीं होता एज कम्पेयर टू. अगर कंपेयर करो दुबई और इंडिया, दुबई का रेट ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत हाई है डेवलप कंट्रीज, बट डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट मोस्टली अभी भी डेवलपिंग है. ठीक है, लो रेट ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट, लो रेट ऑफ ग्रोथ कह लो. डेमोक्रेटिक कंट्रीज में अभी भी रेट ऑफ ग्रोथ जो है डेवलपमेंट का ग्रोथ है लो है. तो ये सारे रीजंस, अगर सपोज आपको स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो इसमें आपने पॉजिटिव नहीं, आपने डेमोक्रेसी की रियलिटी बतानी.
रियलिटी का मतलब जो रियल में होता है, ठीक है। अभी तक तो इससे पहले हमने क्या किया था कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है कि ऐसा होना चाहिए, इट शुड बी, इट ऑट टू बी, ऐसा होना चाहिए। लेकिन कई बार क्या होता है, जो लिखा हुआ होता है वो प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेशन उसकी नहीं होती है। तो वो अब हमने रियलिटी बतानी है कि हाउ यू कैन से दैट डेमोक्रेसीज डू नॉट अपीयर टू बी सक्सेसफुल इन रिड्यूसिंग द इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज। तो इसमें हमने जो भी पॉइंट्स बताने हैं सारे हमने रियलिटी बतानी है कि रियल सेंस में क्या हो रहा है कंट्री में, ठीक है। तो ऑब्वियसली ये सारे जितने भी पॉइंट्स इसमें आप बताओगे वो सारे काइंड ऑफ डीमेरिट्स ही आएंगे कि डेमोक्रेसी के डीमेरिट्स या डिसएडवांटेज क्या हैं, या क्या किस सेंस में डेमोक्रेसी पीछे रह गई, कौन कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो इसमें हम अपनी सारी प्रॉब्लम्स बताएंगे, इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स या जो जो भी प्रॉब्लम्स हम कंट्री में फेस कर रहे हैं, ठीक है। यस वी आर फेसिंग पॉवर्टी, इसमें हम बताएंगे यस टू सम एक्सटेंट कि डेमोक्रेसी इज गुड इन प्रिंसिपल्स बट नॉट सो गुड इन प्रैक्टिकल प्रैक्टिस, और इट इज नॉट सो गुड इन रिड्यूसिंग इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज, बिकॉज नंबर वन पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, इकट्ठा सारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को इकट्ठा भी एक्सप्लेन कर सकते हो, अलग अलग भी कर सकते हो। यस मोर देन यू कैन से 50% ऑफ द पीपल इन आवर कंट्री दे आर लिविंग मिडिल एज लोअर इनकम ग्रुप, ठीक है, और दे आर वेरी पुअर, अनएम्प्लॉयड, दे आर अनएम्प्लॉयड, गवर्नमेंट इज नॉट गिविंग दैम प्रॉपर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, ठीक है, स्टिल मैनी पीपल दे आर पुअर, दे आर बेगर, दे आर नॉट फ्री इन द काइंड ऑफ यू कैन से इन देयर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, ठीक है। देयर अल्ट्रा रिच पीपल, अल्ट्रा रिच मतलब हमारी कंट्री में कुछ ऐसे हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा मनी है, अंबानीज, अडानीज, टाटाज, बिरलाज, इनकी फैमिलीज बहुत रिच हैं। दूसरी तरफ बिलो पॉवर्टी लाइन पीपल, दे आर लिविंग बिलो पॉवर्टी लाइन। बिलो पॉवर्टी लाइन का मतलब क्या होता है, पीपल हु आर नॉट गेटिंग फूड, क्लोथिंग एंड शेल्टर। सो मैनी पीपल इन आर कंट्री दे आर अल्ट्रा रिच एंड सम ऑफ द पीपल दे आर बिलो पॉवर्टी लाइन। सो देयर इज अ गैप बिटवीन रिच एंड पुअर, एंड दिस गैप इज वाइडन, ये आगे आगे वाइड हो रहा है। वाइड का मतलब क्या हो रहा है, रिच आर बिकमिंग मोर रिचर, पुअर आर बिकमिंग मोर पुअर, ठीक है। तो ये सारी इकोनॉमिक प्रॉब्लम बतानी है, तो ये रियलिटी है हमारी कंट्री के, इट इज एग्जैक्टली दैट वी कैन सी इन आवर कंट्री, ठीक है। इसके बाद और बता सकते हो, इलिटरेसी, यस प्रॉब्लम ऑफ इलिटरेसी इज देयर स्टिल, मेनी पीपल दे आर इलिटरेट, दे कांट रीड एंड राइट, दे कांट अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ लैंग्वेज, यू कैन सी इंपॉर्टेंस ऑफ पोलिटिकल राइट्स, वोट। तो ये लोग क्या करते हैं, इलेक्शन के टाइम पर मनी के इन्फ्लुएंस में आकर जो है वो अपना वोट जो है वो बेच देते हैं, किसी भी रॉन्ग लीडर को चूज कर लेते हैं, जिसका रिजल्ट आगे जाकर बहुत ज्यादा वर्स्ट हो जाता है। इलिटरेट हैं, तो जब इलिटरेट होंगे तो ना वो न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, ना वो कुछ लिख सकते हैं, और ना ही वो गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर सकते हैं। जिनको पता ही नहीं है कि वॉट इज गुड एंड वट इज बैड फॉर दैम, तो हाउ दे कैन टेक डिसीजन रिगार्डिंग द कंट्री, दैट इज अ मेन प्रॉब्लम इन डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ कंट्री। मैनी पीपल आर स्टिल इलिटरेट, उनके पास एजुकेशन की फैसिलिटी होने के बावजूद भी कई लोग ऐसे हैं जो पढ़ना नहीं चाहते, क्योंकि उनको काम, बच्चों को काम करने के लिए जो है वो उनकी फैमिलीज लगा देती हैं, तो इसलिए ये मेन प्रॉब्लम है, ठीक है। देन करप्शन एंड स्कैम्स, मिनिस्टर्स, ये भी हमारी कंट्री की रियलिटी है, और बहुत सी कंट्रीज में है ही करप्शन, स्कैम्स, घोटाले जिसे हम कहते हैं, मिनिस्टर्स ऑलवेज इन्वॉल्व इन करप्शन एंड स्कैम्स, ब्राइबरी, घोटाले होते हैं, स्कैम्स होते हैं, करप्शन। तो लीडर्स जो हैं दे आर इन्वॉल्व इन टेकिंग ब्राइब, एंड ड्यूरिंग इलेक्शंस मनी एंड मसल पावर इज यूज, एंड पैसा जब पानी की तरह बहाया जाता है इलेक्शन के कन्विंसिंग के लिए, तो क्रिमिनल कनेक्शन भी होते हैं। तो अल्टीमेटली हम ये कह सकते हैं कि ये सारा जो है दैट इज द रियलिटी ऑफ आवर कंट्री, एंड टू सम एक्सटेंट द रियलिटी ऑफ डेमोक्रेटिक कंट्रीज। पार्टीज प्ले डर्टी ट्रिक्स, कई पार्टी डर्टी ट्रिक्स प्ले करती हैं, दूसरी पार्टीज के ऊपर रॉन्ग एलिगेशन लगाती हैं, तो ऐसा जो है वो डेमोक्रेटिक कंट्रीज में देखा गया। इलेक्शन के टाइम पर हर पर्सन जो है वो अपनी पावर को मिसयूज करता है, ठीक है। अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, किसी किसी सेक्टर में इनकम बहुत ज्यादा है, सैलरीज बहुत ज्यादा है, किसी सेक्टर में सैलरीज बहुत कम है, रिच जो है उनके पास, उनके बैंक अकाउंट्स, स्विट्जरलैंड बैंक अकाउंट्स उनके पास बहुत ज्यादा है, पुअर जो है उनके पास, उनके बैंक अकाउंट्स बिल्कुल खाली है, उनको लोन भी नहीं मिलता, और अगर लोन उनको दे भी दिया जाए तो वो लोन नहीं रीपे कर सकते। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। देन डिले इन डिसीजन मेकिंग, हमारी कंट्री में क्या होता है कि टू मैनी पीपल आर इन्वॉल्व,
तो जब भी कोई बिल पास होता है, लॉ पास होता है, तो आप ये देख लो, 3 फार्म्स बिल जो है अभी ये रिपील हो गया, कितना टाइम वेस्ट हुआ गवर्नमेंट का, है ना, कितना टाइम फार्मर्स का वेस्ट हुआ। तो कई बार क्या होता है, सडन लॉ की जरूरत होती है जिसके कारण जो टू मैनी पीपल आर इन्वॉल्व, तो डिसीजन जो है वो सही नहीं लिया जाता। और अगर लॉ पास हो जाता है तो उस लॉ को पास होने के बाद प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन नहीं देखी जाती कि जिनके लिए लॉ पास किया गया है उनके लिए वो कितना जरूरी है। लोगों की एक्सपेक्टेशंस को जो है वो नहीं पूछा जाता, और तब तक क्या होता है, टाइम वेस्ट होता है, कितना टाइम वेस्ट हुआ, ठीक है। एंड कई बार क्या होता है, फिर ऐसे ही कम्युनल राइट्स हो जाते हैं, वायलेंट एक्टिविटीज होती है, इसमें इनोसेंट लोगों को मारा जाता है। दिस काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स कैन बी सीन इन दोज कंट्रीज वेयर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज नॉट सक्सेसफुल, ठीक है। देन कई लोग ये मानते हैं कि डेमोक्रेसी इज नॉट अटेंटिव टू द नीड्स ऑफ द पीपल। कहने को तो हम कहते हैं कि रिस्पॉन्सिव है, लेकिन अभी भी कंट्री में बहुत से ऐसे लोग हैं, ठीक है, जिनकी तरफ गवर्नमेंट का ध्यान नहीं गया। कई सेक्शंस हैं सोसाइटी में अभी भी वहां पे इनइक्वालिटीज है, बॉर्डर एरिया, स्पेशली जो बॉर्डर एरियाज के लोग होते हैं उनको ये लगता है कि गवर्नमेंट उनकी तरफ ध्यान नहीं दे पा रही, सिर्फ कुछ ही स्टेट्स जो हैं उनकी तरफ डेवलपमेंट की गई है, बॉर्डर एरियाज में प्रॉपर जो है वो फैसिलिटीज नहीं होती, क्योंकि गवर्नमेंट को ये डर होता है कि सबसे पहले अटैक बॉर्डर एरियाज में होगा तो वहां पे फैक्ट्रीज लगाने का कोई फायदा नहीं है। तो जो लोग बॉर्डर एरियाज में रहते हैं तो वहां पे प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो पाती, ठीक है। एंड मैनी पीपल स्टिल लिविंग इन स्लम्स एरियाज, जो लोग स्लम्स में रह रहे हैं, ठीक है, अनहाइजीनिक कंडीशंस हैं, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, वाटर फैसिलिटी नहीं है, ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी नहीं है वहां पे। तो कहने को तो वो भी पार्ट ऑफ कंट्री ही हैं, लेकिन उनकी एग्जिस्टेंस जीरो है सोसाइटी में, है ना। तो इसीलिए हमारी कंट्री में फिर क्या होता है, डिजीजेस स्प्रेड होती हैं, और जब इनकी तरफ हाइजेनिक कंडीशंस जो है इनकी नहीं इम्प्रूव होगी तो ऑटोमेटिकली एक तरफ, जैसे अगर आप देखो बॉम्बे जैसे एरियाज में एक तरफ हाई राइज बिल्डिंग्स हैं और दूसरी तरफ धारावी जैसे स्लम्स एरियाज हैं जहाँ पर आज भी इतनी ज्यादा अनहाइजेनिक कंडीशंस हैं। तो ये जो है दैट इज अ ट्रू पिक्चर ऑफ डेमोक्रेसी, वी कैन से रियलिटी और डी मेरिट्स और डिसएडवांटेजेस। तो कोई भी अगर ऐसा पॉइंट आता है जिसमें आपने नेगेटिव बताना है तो यू कैन ऐड दीज पॉइंट्स एंड यू कैन टेल द रियलिटी। प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन जो है दैट इज वेरी पुअर। दैट वॉज ऑल अबाउट द काइंड ऑफ मैरिट्स एंड डी मैरिट्स, ठीक है। देन नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें क्या है, ये बच्चे आपकी बुक का लास्ट पार्ट जो है ना, लास्ट स्टैंजा, तो ऑल द लाइन्स यू हैव टू रीड केयरफुल, एनी लाइन कैन बी आस्क्ड, देयर नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स। इसका मतलब क्या है कि डेमोक्रेसी हमने पॉजिटिव भी पढ़ा, हमने नेगेटिव भी पढ़ा, ठीक है। तो डेमोक्रेटिक अगर हम गवर्नमेंट की कंडीशन देखें, गवर्नमेंट की सिचुएशन देखें, तो जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट मतलब हम ये कह लो मिनिस्टर्स हैं, जो प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, वो उनकी जो जॉब है दैट इज वेरी डिफिकल्ट, ठीक है। उनको हर रोज नए नए टेस्ट पास करने पड़ते हैं। टेस्ट ये कोई रिटन टेस्ट नहीं है, टेस्ट मतलब क्राइटेरिया या एक्सपेक्टेशंस, ठीक है, आए दिन। क्योंकि एक कंट्री को संभालना, अगर एक फैमिली की बात करें ना, तो हेड ऑफ फैमिली अपनी फैमिली को संभालता है, ठीक है, डीसी जो है वो अपने डिस्ट्रिक्ट को संभालता है, सीएम अपनी स्टेट को संभालते हैं। लेकिन अगर प्राइम मिनिस्टर की बात करें तो उन्होंने पूरी कंट्री को देखना है, सभी स्टेट्स को देखना है, और हर कंट्री में अलग अलग तरह के प्रोफेशंस हैं, ग्रुप्स हैं, सबको ही सेटिस्फाई करना है। डू यू थिंक इट इज पॉसिबल टू सेटिस्फाई ऑल? आई थिंक नो, हम कभी भी किसी को 100% सेटिस्फाई नहीं कर सकते। अगर प्राइम मिनिस्टर किसी एक ग्रुप की बात मान लेंगे तो दूसरा ग्रुप एजिटेशन करेगा, दूसरे ग्रुप की मान लेंगे तीसरा ग्रुप एजिटेशन करेगा, चौथे ग्रुप को मान लेंगे पांचवा ग्रुप एजिटेशन करेगा। और जब धीरे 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 प्राइम मिनिस्टर सबकी डिमांड्स मानना शुरू कर देंगे तो लोग और ज्यादा एक्सपेक्ट करेंगे, एक्सपेक्टेशंस, ठीक है, एक्सपेक्टेशंस होती जाएंगी, और अगर वो नहीं मानेंगे तो ऑटोमेटिकली फिर लोग कंप्लेंट्स करते हैं। तो उन्हीं स्टेटमेंट्स के बेसिस के ऊपर कुछ आपको स्टेटमेंट्स जो हैं वो क्वेश्चंस की फॉर्म में आपको इसका पता होना चाहिए कि हमने इसको कैसे एक्सप्रेस करना है, ठीक है। तो इसमें क्या है, डेमोक्रेसी हैज टू पास टेस्ट अगेन एंड अगेन, एज इट पासिस वन इट प्रोड्यूसेस अनदर। यानी कि जब डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का एक प्रोजेक्ट पूरा होता है फिर उनको दूसरा शुरू करना पड़ता है। फार्मर्स का एक्ट रिपील हुआ, अब उनको इसको फिर से दोबारा स्टडी करना पड़ेगा, फिर कल को इंडस्ट्रियल ग्रुप आएगा, कल को लेबर ग्रुप आएगा, कल को कोई और जो है वो ग्रुप आकर अपनी बिजनेस ग्रुप है वो अपनी डिमांड्स रखेंगे।
हैज टू पास टेस्ट अगेन एंड अगेन का मतलब क्या होता है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के आगे चैलेंजेस कभी खत्म नहीं होते। अगर एक इनका टारगेट पूरा होता है तो दूसरा टारगेट तैयार रहता है। तो इट मीन्स आए दिन इनके सामने नए नए चैलेंजेस होते हैं क्योंकि इन्होंने पूरी कंट्री को सेटिस्फाई करना होता है। ठीक है, तो एग्जाम ऑफ डेमोक्रेसी नेवर गेट्स ओवर। एग्जाम ऑफ डेमोक्रेसी नेवर गेट्स ओवर। एग्जाम का मतलब क्या होता है कि लोगों की एक्सपेक्टेशंस कभी खत्म नहीं होती, लोगों की जो कंप्लेंट्स हैं वो खत्म नहीं होंगी। ठीक है, एक्सपेक्टेशंस एक्सपेक्टेशंस एंड कंप्लेंट्स लोग एक्सपेक्ट करेंगे, जब गवर्नमेंट उनकी एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल कर देगी लोग ओवर एक्सपेक्ट करेंगे, अगर गवर्नमेंट नहीं करेगी तो लोग कंप्लेंट्स करेंगे। लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कंप्लेंट्स कर रहे हैं, तो दैट इज द यू कैन से 100% सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी। क्योंकि अगर लोग एक्सपेक्ट करना बंद कर देंगे, कंप्लेंट्स करना बंद कर देंगे, इट मीन्स वो गवर्नमेंट की तरफ ध्यान नहीं दे रहे। ठीक है, तो ये हम कहेंगे दैट पब्लिक एक्सप्रेशन का मतलब जो लोगों का एक्सप्रेशन है इन द फॉर्म ऑफ एक्सपेक्टेशंस और इन द फॉर्म ऑफ कंप्लेंट्स, पब्लिक एक्सप्रेशन शो सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी। ठीक है, तो ये सारी स्टेटमेंट्स लाइक आपका जो लास्ट पैराग्राफ है ना उसको इस तरह से रीड करो, ये सारी स्टेटमेंट्स इसका मतलब क्या है। सपोज अगर ये लाइन आती है तो आपको कैसे एक्सप्लेन करना, आंसर विल बी द सेम। तो सो मेनी स्टेटमेंट्स कैन बी आस्क्ड, इसका मतलब क्या है कि डेमोक्रेसी को हर रोज नए नए टेस्ट पास करने पड़ते हैं, डेमोक्रेसी का एग्जाम कभी खत्म नहीं होता, डेमोक्रेसी गवर्नमेंट में लोग ज्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, ज्यादा कंप्लेंट करते हैं, और अगर लोग एक्सपेक्ट करते हैं, कंप्लेंट करते हैं, इट मींस पब्लिक एक्सप्रेशन, पब्लिक ओपिनियन जो है वो शो की जा रही है। जितना शो होगा, जितना लोग एक्सपेक्ट करेंगे, कंप्लेंट्स करेंगे, इट मींस डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, लोगों की गवर्नमेंट सक्सेसफुल हो रही है। जिस कंट्री में लोग एक्सपेक्ट ही नहीं करेंगे, कंप्लेंट्स ही नहीं करेंगे, उस कंट्री में लोगों के लिए कोई मर्जी गवर्नमेंट आए जाए कुछ करे, वो लोग आंख कान बंद करके बैठे रहेंगे। दैट इज द नॉट ऑफ सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी। तो इसमें हम एक और स्टेटमेंट ऐड करते हैं, कंप्लेंट्स आर ट्रीटेड एज टेस्टिमनी टू द डेमोक्रेसी। कंप्लेंट्स आर ट्रीटेड, टेस्टिमनी का मतलब होता है प्रूफ, टेस्टिमनी टू डेमोक्रेसी। कंप्लेंट्स आर ट्रीटेड यानी कि जिस कंट्री में कंप्लेंट्स लोग कर रहे हैं, इट मीन्स उस कंट्री में लोग गवर्नमेंट को क्वेश्चनिंग कर रहे हैं। जिस कंट्री में ऑपोजिशन कीप ऑन आस्किंग क्वेश्चन फॉर मिनिस्टर, इट मीन्स उस कंट्री में लोग क्वेश्चनिंग कर रहे हैं, कंप्लेंट्स कर रहे हैं, दैट इज टेस्टिमनी। टेस्टिमनी मतलब प्रूफ करता है कि उस कंट्री में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है वो सक्सेसफुल हो रही है। ठीक है, तो आपको जितनी भी स्टेटमेंट्स आए, अलग अलग स्टेटमेंट आए ना, तो आपको आंसर जो है वो एक इकट्ठा आंसर जो है वो आपको देना पड़ेगा, जिसमें ये पॉइंट्स आपके होने चाहिए। ये सारा हमने इसको पैराग्राफ की फॉर्म में नहीं लिखना, पॉइंट्स की फॉर्म में आप बताओगे अलग अलग हिंट्स विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट हिंट्स। ठीक है, तो इसमें हमने सबसे पहले क्या बताना है, दैट डेमोक्रेसी की जो आउटकम है या डेमोक्रेसी में जो लोग कंप्लेंट्स करते हैं, तो हमने ये बताना है। नंबर वन, सबसे पहले स्टार्ट करोगे इलेक्शंस, दैट इन द इलेक्शंस पीपल इलेक्ट देयर रिप्रेजेंटेटिव्स, लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करते हैं। ठीक है, एंड रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करते हैं क्योंकि लोग एक्सपेक्ट करते हैं, देयर एक्सपेक्टेशंस आर देयर। हम तभी लीडर्स को इलेक्ट करते हैं ना, हमें एक्सपेक्ट होता है कि हाँ जी हम इसको इलेक्ट कर रहे हैं, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि गवर्नमेंट जो है वो ऐसा करे, हम एक्सपेक्ट करते हैं। और सेकंड थिंग, ये जो लीडर्स हैं बाय मेकिंग लॉज, वो लॉज बनाते हैं और वो क्या करते हैं, फुलफिल आर एक्सपेक्टेशंस, फुलफिल
आर एक्सपेक्टेशंस, ठीक है, वो हमारी एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल करते हैं, ठीक है। कई बार क्या होता है, कुछ एक्सपेक्टेशंस आपकी फुलफिल नहीं हो पाती, समटाइम्स योर एक्सपेक्टेशंस हैव नॉट बीन फुलफिल्ड, वेट बेटा, yes now time is over, rest of the I will discuss with you tomorrow beta, okay।